तो हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लाया हूँ नॉइस कलर फिट स्मार्ट वॉच की तरफ से उसका ग्लास गार्ड। तो इसको डब्बे को खोल के देखते हैं और इसमें कुछ ऐसा आता है और रिमूव में लिखा हुआ है इस पर। तो इसको ओपन करते हैं और स्टिकर हटाते हैं इसका। और ये आराम से खोलिए इसको, वरना इस ग्लास पे दाग लग जाएगा। और ये रिव्यू एंड विन है इसका, इसको छोड़िए आप साइड में रखते हैं। और ये हमारा अंदर है ग्लास गार्ड। और थोड़ा सा ध्यान से खोलिए। और इससे रिमूव में जो लिखा हुआ है ये आपको स्मार्ट वॉच धोने के लिए काम आता है, जो उसको साफ़ करने के लिए इसको आप करके साफ़ कर सकते हैं। और ये है हमारा 2 ग्लास गार्ड, और मुझे पड़ गया था लगभग 199 का 2 है। आप ध्यान से थोड़ा लगाइए, मेरा एक ख़राब हो गया था इसलिए थोड़ा सा ध्यान से लगाना। काफ़ी अच्छा है, मैं लगा के देख चुका हूँ।